तो गाइस यार, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो, एक लड़की दो पंछियों को लेके जा रही, जो कि इन दो पंछियों के साथ बहुत बुरा हो चुका है। इन दोनों को करंट लगने की वजह से ऊपर से नीचे गिर चुके हैं। और अभी ये लड़की इन दोनों को अच्छी तरह से पानी वानी पिलाकर इन बेहोश होने से, ये मर जाने से इनको बचाती है। तो देख लेना आप किस तरह से ये लड़की इंसानियत जिंदा है, अभी भी दिख रहा है। और ये लड़की इन दोनों को अपने हाथों से दूध पिलाती है और इन दोनों को बेहोशी से बाहर निकालती है, और ये दोनों ठीक ठाक हो जाते हैं। तो इस लड़की के लिए एक लाइक तो बनता है।